हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल आयुर्वेदिक साइंस। फ्रेंड्स, आपने तरबूज खाने के फ़ायदे तो बहुत सुने होंगे, मगर आज हम बात करेंगे तरबूज के बीज खाने के फ़ायदे के बारे में। फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम शुरू हो गया है और मार्केट में वाटरमेलन यानी कि तरबूज मिलना शुरू हो गए हैं। अधिकतर लोग तरबूज खाना पसंद करते हैं क्योंकि ये टेस्ट में भी अच्छा होता है और हमारे शरीर में पानी की कमी को भी दूर करता है। पर लोग तरबूज खाते समय उसके बीजों को फेंक देते हैं, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इसके बीज भी हमारे शरीर के लिए लाभदायक होते हैं। इसके बीजों को उबालकर खाने से शरीर को कई लाभ होते हैं, क्योंकि तरबूज के बीजों में मैग्नीशियम, पोटेशियम, फास्फोरस और तांबे जैसे कई पोषक तत्व मौजूद होते हैं। फ्रेंड्स, आइए हम जानते हैं कि हमें तरबूज के बीजों को कैसे पकाना है। आपको 20 से 30 तरबूज के बीज लेकर उन्हें पीस लेना है। अब इन्हें 2 लीटर पानी में 15 मिनट के लिए उबालना है, जिससे यह एक सिरप बन जाएगा। इसे आपको 2 दिन में ही पीकर ख़त्म कर देना है, नहीं तो ये ख़राब हो सकता है। फ्रेंड्स, यदि आप इसे एक वीक में 2 बार लेते हैं तो आपकी सेहत से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वो दूर हो जाएंगी। यदि आप इसे सिरप के फॉर्म में नहीं लेना चाहते तो आप इसके बीजों को सुखाकर भी ले सकते हैं। तरबूज के बीज खाने से कई लाभ होते हैं, जैसे कि स्वस्थ दिल के लिए, क्योंकि तरबूज के बीज में मैग्नीशियम काफ़ी मात्रा में होता है, जो दिल को स्वस्थ रखने में काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी मदद करता है, साथ ही दिल की कई समस्याओं को भी दूर करता है। यदि आपके चेहरे पर झुर्रियाँ हो गई हों तो तरबूज का बीज झुर्रियों को ठीक करने में काफ़ी मदद करता है, क्योंकि इसके बीजों में एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है जो झुर्रियों की समस्याओं को रोकते हैं। इसका सेवन करने से त्वचा मजबूत और स्वस्थ होती है। फ्रेंड्स, ये डायबिटीज़ की समस्या में भी काफ़ी लाभदायक होता है। यदि आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो आप रोज़ाना सुबह खाली पेट उबले हुए तरबूज के बीजों का सिरप लें। मधुमेह के रोगी के लिए ये काफ़ी फायदेमंद होता है। फ्रेंड्स, किसी भी गंभीर बीमारी के बाद शरीर में काफ़ी कमजोरी आ जाती है। ऐसे में यदि आप तरबूज के बीजों का सेवन करते हैं तो आपको काफ़ी लाभ होगा। इसके अलावा ये याददाश्त को बढ़ाने में भी काफ़ी मदद करता है। फ्रेंड्स, इसमें मौजूद डाइटरी फाइबर हमारे पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में मदद करता है। पाचन संबंधी जितनी भी समस्याएं होती हैं, उसमें यदि आप तरबूज के बीजों का सेवन करते हैं तो आपको काफ़ी लाभ होगा। कब्ज की समस्या के लिए भी तरबूज के बीज से काफ़ी लाभ होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहें और खुश रहें।